जी फैलोस, बोल्टन से ग्लासगो के लिए मेरी ट्रेन है और तकरीबन ये 3 घंटे की ट्रेन है, 2 घंटे 50 मिनट की ट्रेन है अप्रॉक्सीमेटली, और प्लेटफॉर्म नंबर 4 से जानी है। तो अभी 10-15 मिनट है, सो जस्ट वेटिंग फॉर द ट्रेन फॉर नेक्स्ट जर्नी। This service will be calling at Penrith, Carlisle, Lochaber, Motherwell and Glasgow Central. The next stop will be Penrith. नो डाउट बोल्टन से जो ग्लासगो का सफ़र है वो बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही दिलकश है। इंग्लैंड की जो नॉर्थ साइड है वो बहुत ही खूबसूरत है बाकी इलाकों की निस्बत। पहले जब मैं लंदन से डर्बी आया हूँ तो भी कोई इतने खूबसूरत लैंडस्केपिंग नहीं थी। वो पहाड़ी इलाका लग रहा है, और डर्बी से जब मैं लंदन आया हूँ तो इतनी खूबसूरत लैंडस्केपिंग नहीं थी। ये नेचुरली है, ग्रीन, फुल ग्रीन ये पहाड़ है और बहुत ही खूबसूरत है। इस तरफ की जो कंट्री साइड है स्कॉटलैंड की जानब, इंग्लैंड का जो हिस्सा है वो बहुत ही खूबसूरत है। जी फैलोस, जैसा कि मैंने सुना था उससे ज़्यादा खूबसूरत मैंने पाया है ये लंका शहर से ऑनवर्ड जो इंग्लैंड का बॉर्डर है ग्लासगो स्कॉटलैंड के साथ मिलता है जाके, वो बहुत ही खूबसूरत एरिया है। नेचुरल लैंडस्केपिंग है, पहाड़ हैं छोटे छोटे और ग्रीनरी है, फार्मिंग है, ब्रीड है शीप्स की, कोस्ट बहुत ज़्यादा है, हॉर्स की ब्रीड की हुई है इन लोगों ने, और बहुत ही खूबसूरत ये एरिया है। और वैसे भी इंग्लैंड छोटा सा है, इसमें फ़्लाइट्स तो इतनी ज़्यादा नहीं है। लंदन से मेरा ख्याल है एडनबरा ग्लासगो वगैरह जाती हैं। जब तो छोटा सफ़र हो, जैसे कि ये मैनचेस्टर से ग्लासगो है, इसमें 2 ही ऑप्शन थी, ट्रेन और बस। तो इसमें जो बेस्ट ऑप्शन थी वो ट्रेन थी, इसलिए मैंने ट्रेन को प्रेफर किया है और इस सफ़र को मैंने बहुत इंजॉय किया है, रियली।
खूबसूरत मंजर है सनसेट का। ग्लासगो स्टेशन पे पहुंच गया मैं। 3 घंटे की ट्रेन थी। बड़ा लुत्फ़अंदोज़ सफ़र है। बहुत खूबसूरत व्यू से शाम भी ढल रही थी क्योंकि यहाँ पे सर्दी है और सूरज जल्दी ग्रूप हो जाता है। तो नटशेल में ये है कि बहुत मज़ा आया है और ग्लासगो ट्रेन स्टेशन भी काफ़ी बिजी है। काफ़ी ज़्यादा पैसेंजर आए हैं तो यहाँ पे ये ग्लासगो तक की जर्नी कंप्लीट हुई। So Allah Hafiz from Glasgow.